Hello students, how are you? So I always ask, are you fine? And today I am asking, are you safe? Kya aap safe hain? Because today I am taking the poem on road safety. So this is the session for class 2nd, subject English, literature, and I am taking the poem on road safety. And this is the lecture 1 for road safety. So first of all, I am telling you the meaning of road. Road jo sadak jis pe aap chalte hain, aate hain, jaate hain, wo sadak. Safety, safety means suraksha. To aapko apni road pe safety kaise rakhni hai. So this is the poem regarding it. So let's continue regarding the poem. So here is the poem in your book. Recite and rejoice. So hum poem ko kya karte hain? We recite the poem. So first I recite the poem and then I will explain it for you. Up the street I look to see if any traffic is near me. Down the street, I look as well and listen for a horn or bell. There's something coming, wait a bit. If I run out, I may be hit. But now the road is really clear. No car, no motor bus is near. I will run across the road so wide. Hurrah! I am safe on the other side. So this is the poem, and this is the poem, and the poet is Enid Blyton. So Enid Blyton is the poet of this poem. Now, I am explaining the poem. Before explaining, I am telling a few safety tips or measures जो आपको लेने होते हैं. You should walk on the left side. You should not run on the road. You should cross the road with any elder. And you should take care while crossing. First, you have to look on the both side, your right and your left, and then you cross the road. Let me tell you in Hindi. आपको road cross करते हुए ध्यान से चलना होता है, भागना नहीं होता है. दोनों तरफ देखकर ही आपको रोड क्रॉस करना होता है. बिकॉज आप छोटे हैं तो आपको किसी बड़े मेंबर के साथ ही रोड क्रॉस करना चाहिए. नाउ लेट्स एक्सप्लेन द पोएम. अप द स्ट्रीट आई लुक टू सी इफ एनी ट्रैफिक इज नियर मी. कि मैं जब स्ट्रीट के को क्रॉस कर रही होती हूँ, एंड व्हाइल आई एम स्टैंडिंग ऑन द फुटपाथ, आई लुक टू सी कि कोई ट्रैफिक मेरे आसपास तो नहीं है. सो यू टू केयर, यू शुड टेक केयर कि आपसे ट्रैफिक एटलीस्ट 1 मीटर की दूरी पे हो. डाउन द स्ट्रीट आई लुक एज वेल एंड लिसन फॉर अ हॉर्न और बेल. और जब मैं फुटपाथ से नीचे उतरती हूँ तो इस बात का ध्यान रखती हूँ कि मुझे कोई हॉर्न या बेल तो नहीं सुनाई दे रही है. इफ़ आई लिसन एनी हॉर्न और बेल, आई विल स्टॉप. मैं रुक जाऊँगी अगर मुझे कोई हॉर्न या बेल सुनाई देगा. देयर समथिंग कमिंग, वेट अ बिट. वो देखो उधर से कुछ आ रहा है तो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा.
If I run out, I may be hit. Or, अगर मैंने अपनी सेफ्टी, अपनी सुरक्षा का ध्यान ना देते हुए मैं रोड पे भागा तो मेरे को हिट हो जाएगी वो गाड़ी, यानी कि मैं गाड़ी से या जो भी व्हीकल आ रहा है उससे टकरा जाऊंगा. बट नाउ द रोड इज रियली क्लियर. अब रोड पे कुछ नहीं है, रोड बिल्कुल साफ है, रोड के दोनों तरफ कोई ट्रैफिक, कोई यातायात का साधन नहीं है. नो कार और मोटर बस इज नियर. कोई कार, कोई मोटर बस मेरे पास नहीं है. आई विल रन अक्रॉस द रोड सो वाइड. हुर्रा, आई एम सेफ ऑन द अदर साइड. और मैं जल्दी से इतने चौड़े रोड को क्रॉस कर लेती हूँ या लेता हूँ. हुर्रा, मुझे इस बात की खुशी है कि मैंने सेफली रोड क्रॉस कर लिया. नाउ यू कैन सी इन द पिक्चर दैट गर्ल इज क्रॉसिंग द रोड एंड शी इज क्रॉसिंग ऑन द जेब्रा क्रॉसिंग. सो लेट्स प्रोसीड टू द what we will do in the next, we will do the word meanings. So be quick, जल्दी से अपनी pencil निकालिए, eraser निकालिए and take out your notebooks to do word meanings with me. मेरे साथ word meanings करने के लिए get ready. So here is my notebook and where is yours? आप ही कहाँ हैं? Be quick. So let's start. First of all, make the format. The date is here, the day is here, and this is a poem. No lesson number is included in it. So I write the name of the poem, Road Safety. So I will write over here word meaning, and the word is, first of all I take the word street, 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 gully, then the second word I will take is traffic, यातायात, जिससे आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं. दिस इज फर्स्ट एंड दिस इज सेकेंड. नाउ द थर्ड वन इज नियर. नियर तो आप में से बहुत से बच्चों को पता भी होगा, नियर होता है पास. नाउ द फोर्थ वन इज बिट. BIT, bit. यहाँ पर bit का मीनिंग होगा कुछ देर में. कुछ देर में रोड क्रॉस कर लेती है ना. Now let's proceed to the fifth one. Now the fifth one is down. नीचे, जब वो फुटपाथ से नीचे उतर कर रोड क्रॉस करती है. देन सिक्स्थ वन इज लिसन. लिसन मीन्स सुनना. द सेवेंथ वर्ड इज अक्रॉस. अक्रॉस इज आर पार, यानी कि आप एक तरफ से जब दूसरी तरफ जाते हैं that is आर पार. eighth is white, मतलब चौड़ा, रोड बहुत चौड़ा होता है. Now the ninth one is wait, WAIT, wait. Wait means रुकना. जब आप
किसी के चीज़ के लिए रुकते हैं. यू शुड बी वेट फॉर द थिंग्स. एंड द लास्ट वर्ड इज सेफ. सेफ मीन्स सुरक्षा. सो आई होप आप सबको वर्ड मीनिंग समझ में आए होंगे. एंड यू हैव टू डू दीज वर्ड मीनिंग्स इन योर नोटबुक. लेट्स रिकॉल वंस अगेन. स्ट्रीट गली, ट्रैफिक यातायात, नियर पास, बिट कुछ देर में, डाउन नीचे, लिसन सुनना, अक्रॉस आर पार, वाइड. वाइड इज चौड़ा. नाइन्थ वेट रुकना, सेफ सुरक्षा. नाउ लेट्स प्रोसीड टू द बुक एक्सरसाइज. आई एम वेरी वेरी श्योर दैट आप सबको सेफ्टी रूल्स के बारे में पता चल गया होगा. एंड नाउ यू विल क्रॉस द रोड सेफली. नाउ दिस इज द ए पार्ट. राइम अ वाइल. फाइंड द पेयर्स ऑफ द राइमिंग वर्ड्स इन द पोएम. राइट टू मोर फॉर ईच. एज आई हैव फाइंड द राइमिंग वर्ड्स सी विल बिट क्लियर वाइट. सी के साथ मी विल बेल बिट हिट क्लियर नियर वाइड साइड. दीज आर द फाइव वर्ड्स. ये पांच वो वर्ड्स हैं जो कि आपकी पोएम के अंदर हैं. एंड आई फाइंड दीज वर्ड्स. नाउ वी हैव टू राइट टू मोर वर्ड्स. सो प्रोसीड एंड राइट विद मी. सी मी वी बी. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपको ये नहीं देखना है कि स्पेलिंग जो है वो सेम होनी चाहिए, बट साउंड सेम होना चाहिए. आपको क्या देखना है? राइमिंग वर्ड क्या है जिसका साउंड सेम हो. विल बिल हेल जेल. बिट हिट लिट. एंड यू कैन से निट. क्लियर नियर हियर बियर. वाइड साइड राइड. एंड वन मोर वर्ड. व्हाट विल बी इट? वाइड साइड राइड. एंड यू कैन से टाइट. So these are the words which you have to write in your book. And I hope you understand the rhyming words as we have discussed earlier also. हमने इनको पहले भी जो है discuss किया है rhyming words को. Now it's the time for homework. And I am giving you homework. Let's show your homework. This is the B part which is given in your book. And the students, those who have books, they can write over here. What does each road sign mean? Paste the stickers below each sign. Actually, some stickers are provided at the back side of your book and you have to paste the stickers over here. And on stickers pe ye likha hua hai कि वट आर दीज रोड साइन मीन्स. लाइक दिस इट इज नो पार्किंग. इट इज स्कूल ओवर हेड. इट इज लेफ्ट टर्न. इट इज कार पार्किंग. इट इज जेब्रा क्रॉसिंग. एंड इट इज दैट द डिवाइडर इज अहेड. सो स्पीड ब्रेकर इज अहेड. सो लाइक दिस यू हैव टू पेस्ट द स्टिकर्स ओवर हियर. And the students who don't have the book, जिन बच्चों के पास book नहीं है, वो notebook में कोई भी 6 road signs के name लिख सकते हैं. So that
उनको भी रोड साइन के बारे में पता चले। नाउ लेट्स प्रोसीड। नाउ वन मोर थिंग यू हैव टू डू दैट लिसन टू द रिकॉर्डिंग ऑफ योर टीचर एंड ड्रॉ ऑब्जेक्ट्स अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस आफ्टर दैट कलर द पिक्चर। एक्चुअली द इंस्ट्रक्शंस आर गिवन बाय द टीचर एंड यू हैव टू डू अकॉर्डिंगली। लाइक यू हैव टू ड्रॉ अ क्लॉक, एनी वे यू कैन ड्रॉ द क्लॉक। द सेकेंड वन, यू कैन ड्रॉ अ वेस ऑन द टेबल, लाइक अ सिंपल वेस। ये देखिए कबर्ड पे एक वेस है, आपको यहाँ भी एक ऐसा ही वेस गुलदस्ता बनाना है। देन यू हैव टू ड्रॉ ए कप ओवर योर ऑन द सेकेंड सेल्फ ऑफ द कबर्ड। सेकेंड सेल्फ पे आप एक कप ड्रॉ करेंगे। नाउ ऑन द टॉप मोस्ट सेल्फ, ये टॉप मोस्ट सेल्फ पे आपको थ्री ग्लासेस ड्रॉ करने हैं। देन यू हैव टू कलर दिस पर्टिकुलर पैन, विंडो पैन येलो। देन यू हैव टू ड्रॉ टू थ्री प्लेट्स ऑन द टेबल। देन यू हैव टू ड्रॉ अ सन विच इज शाइनिंग आउटसाइड एंड इन द लास्ट यू हैव टू ड्रॉ अ बाउल ऑन द टेबल। सो लाइक दिस यू हैव टू कंप्लीट द पिक्चर। स्टूडेंट्स जिनके पास बुक नहीं है, दे कैन ड्रॉ इट लेटर, वो उसको बाद में भी ड्रॉ कर सकते हैं, या फॉर द एंजॉयमेंट यू कैन ड्रॉ एनी ड्रॉइंग। नाउ इट्स द टाइम फॉर यू टू ड्रॉ एनीथिंग, आप कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। द इंस्ट्रक्शंस रिलेटेड टू द पिक्चर जो आपको ड्रॉ करना है इज गिवन ऑन पेज नंबर 42। You can follow those instructions and draw your picture neatly and color accordingly. आप अच्छे से कलर करेंगे, उस पिक्चर को ड्रॉ करेंगे। So I think, I hope you understand and you will do the thing. Now it's the time for homework solution. So for the homework solution, as I have already told you, the homework solution for the assignment you will find on the AdQuark, and I will give a screenshot on the WhatsApp also, so you can check your answers from there, from the AdQuark website. I hope you understand the homework. आपको homework अच्छे से समझ आया होगा and you will enjoy, really you will enjoy today. आज आप बहुत enjoy करेंगे इस poem को पढ़ के, इससे related exercise करके. So be happy, be safe, and in the end I would like to say that subscribe our AdQuark website and you can like the videos, as you can any of the video you see, you can like that video, you can share that video. So one more thing I want to ask you, that you should be safe, you should follow the instructions given by the teacher. आपको वो instructions follow करनी है जो आपकी teacher आपको देती है, that you should be the points which you have to take in mind while crossing the road. Let me show you once again, that you have to look to the both side that the traffic is near to you or not. Then when you get down from the footpath, you have to listen the horn and the bell, and you have to wait if something is coming. Don't run on the road. And when the road is clear, no car, no bus, no vehicle is near you, you should cross the road accordingly. And I am sure कि आप बहुत खुश होंगे जब आप इन सारे instructions को follow करके आप safely road को cross करेंगे. So follow these instructions,
and you should be safe and stay at home. Thank you.